हेलो एवरीवन, आज मुझे पार्सल रिसीव हो चुका है, तो चलिए अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि क्या क्या सामान आया है। फर्स्ट है सेलन प्रोफेशनल का शैम्पू, नेक्स्ट है टूथपेस्ट, थर्ड में है डिटॉक्स, नेक्स्ट फॉरेस्ट सेंटर का हेयर ग्रोथ सीरम एंड डिटेंगली स्प्रे। सेलन प्रोफेशनल शैम्पू में आर्गन ऑयल ऑफ मोरक्को वीक एंड डैमेज वालों के लिए परफेक्ट। ऑयल का डिटॉक्स है जो 60 टैबलेट है इसमें। फॉरेस्ट सेंटर का हेयर ग्रोथ सीरम एंड डिटेंगली स्प्रे, इसके बारे में मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी और उसमें पूरी डिटेल्स आपको मिलेगी।